उमर फारूक, मोहम्मद उमर फारूक। तो हमारे पास जैसे कि 2015 मोबाइल हमारे पास डेढ़ मोबाइल लेकर आया है। जैसे कि आप देखते हैं, ये रिपेयरिंग वालों को दिखाया है कि ये मोबाइल चार्ज नहीं हो रहा है और नहीं, ये ऑन भी नहीं हो रहा है। ये मोबाइल डेड है, चार्ज पे भी नहीं आ रहा, चार्जिंग का भी इशू है और मोबाइल पूरा डेड है। तो हम आपको इसकी पूरी लाइव वीडियो बना के दिखाएंगे, इस मोबाइल में शॉर्टेज की है और इंशाल्लाह इसको हम ऑन करके भी दिखाएंगे आपको। सही है, आप जैसे देख रहे हैं मोबाइल जैसे ही 2015 चार्जिंग के फॉल्ट में और डेड भी मोबाइल और मोबाइल स्टार्ट होगा। और ये मैं सप्लाई वायर लगा रहा हूँ, तो ये टेन हो रहा है। ये अभी हटाया मैंने वायर, अभी मैंने वायर लगाई, तो ये कोई शॉर्ट बता रही है, यानी ये ऑटो इनपुट ले रहे हैं। तो देख सकते हैं, ये पहले ही इस पे काम होगा, तो ये वाटर डेनिश पीछे होगा। तो हम देखते हैं इससे पानी गया हुआ सेटिंग में, लेकिन इसके जैसे ही बंद होगा ज़्यादातर खासियत ये है कि इसकी ये चार्जिंग ऐसी हीट होती है। सही है, तो आप देख सकते हैं कि इसकी ये ऐसे चार्जिंग वाली ये हीट हो रही है, लेकिन ये शॉर्टेज कहीं और से हीट इसकी पावर चार्जिंग ऐसी ही हीट होगी इसमें। और हम यहाँ पे इसका फ्लैश का एरिया ये हीट हो रहा है। आपको मेन फिर भी देखना आता है, तो हम इसको एनएफ के देखते हैं बस्ट है। तो देख सकते हैं ये शॉर्टेज है इसके अंदर। तो हम देखेंगे इसकी शॉर्टेज पेंसिल down and off and during the next app probably you don't know your dialogue. So good morning, this skin is shorty. When this next move on it gone well. People will step shelves and forth. After a little also kill me. Don't get these shortish. Go house sell the whole thing and sit in your tongue. Ask me, answer in this for no.
इंजॉय ऑब्वियसली। शॉर्टेज खत्म हो गई। जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि हमने ये मोबाइल आपके सामने लाइव बनाया है और आपके सामने हमने चार्जिंग आईसी भी बनाई है। मोबाइल डेड था आपके सामने, चार्जिंग आईसी भी बनाई और शॉर्ट भी था, शॉर्टेज भी ख़त्म करी हमने। और हम आपको दिखा रहे हैं कि चार्ज पे भी आ रहा है मोबाइल। तो और आपका क्या नाम है, हमने पूरा कंप्लीट इसकी वो शॉर्टेज भी ख़त्म कर दिए और मोबाइल भी ऑन कर दिया, आपके सामने पूरा क्लियर कर दिया। और वीडियो में आपने वीडियो आपको कैसी लगी और लाइक शेयर और कमेंट्स ज़रूर बनाएं, कमेंट्स में अपना इज़हार ज़रूर कीजिएगा। और इंशाल्लाह आपके लिए नई वीडियो बनाते रहेंगे। और आप कोई भी आपको पूछना हो कमेंट्स में हमसे ज़रूर मालूम कीजिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। तो मैं फारूक को इजाज़त दीजिए, तब तक के अल्लाह हाफ़िज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।